हाय फ्रेंड्स, भुवनेश्वर वेदर आज पूरा क्लाउडी अच्छी जमीती कि आप देखिपुर सतरे यही दृश्यटी बहुत ब्यूटीफुल। छात उपरू व्यूटी बहुत फैसिनेटिंग अच्छी। यही व्हाइट कलर बिल्डिंग टी होची केयर हॉस्पिटल। एबे शीत दिन आउ ता संग को मेघुआ पाग आउ एमिति पागरे नॉनवेज लवर को मनरे चिकन कसा खाया पे इच्छा हुए। आपन को एमिति पागरे कोन खाया पे इच्छा हुए निश्चित कमेंट करी जणेबे। मु चलिली मार्केट चिकन आनिया पे। ठंडा पाग को चिकन कसा एबे लंच हमर रेडी हो जाइची। गरम भात चिकन आउ ता संग को सलाड all credit goes to my sister who making healthy and tasty food for me. Thank you for watching. चैनल टी को सब्सक्राइब कर देबे। हाय फ्रेंड्स, भुवनेश्वर वेदर आज